एक किसान ने सफेद कोबरा और बिच्छू पाल रखे थे। सारा दिन कोबरा खेत में घूमकर चूहों को भगाता है और फसल की रक्षा करता है, लेकिन बिच्छू पूरा दिन आलसी होकर सोता रहता है। इसीलिए किसान सबसे ज्यादा कोबरा से प्यार करता है, लेकिन बिच्छू को अक्सर डांटता रहता है। एक दिन कोबरा और किसान खेत में काम करने जाते हैं। तभी कुछ चोर किसान के घर जाते हैं और सारे कीमती सामान चुरा लेते हैं। बिच्छू सब कुछ देखता है और चोरों पर हमला कर देता है। फिर एक एक करके सारे चोर डरकर भाग जाते हैं और चुराए हुए सामान को वहीं छोड़ देते हैं। फिर किसान बिच्छू से भी बहुत प्यार करने लगता है। फिर कोबरा रोने लगता है क्योंकि किसी ने भी